लो गाइस, ये काम शुरू हो चुका है। पहला पीस लग रहा है मुट्ठी को, मेरे भाई लगा रहे हैं। इन्होंने लोहे को नरम किया है, पीस पूरा पूरा बैठ गया है। और बहुत सो काम अच्छा होगा इंशाल्लाह। काम देने से पुराना होगा। भाई गरीब लोग हैं, इसलिए गंदे कैमरे हैं मोबाइलों के। इंशाल्लाह जब प्रोजेक्ट स्टार्ट करेंगे तो कैमरा शैमरा अच्छा ले लेंगे। आपको एक एक चीज़ डिटेल बताएंगे। फ़िलहाल अभी गुजारे वाले काम चल रहे हैं। प्रोजेक्ट का कोई अभी स्टार्ट नहीं है, कोई ऐसा सीन नहीं है। सिर्फ वक्ती तौर पर गुजारे के लिए गाड़ी को चलने का काम करते हैं। जैसे जैसे मज़ीद आगे काम चलता जाता है मैं आपको उसकी वीडियो दिखाता हूँ। अच्छा भाइयों, मुट्ठी ठीक कराते कराते ये भी नया नुक्स निकला है। यहाँ पर जो है ना पूरा पीस ही यहाँ से गला हुआ था। वो पेंट हटा तो पता लगा। तो हमारे सलमान भाई ने एक पीस और बनाया गोल। इसका पीस बना रहे हैं। इसके बाद इसको यहाँ बेल्ट करेंगे। और उसके बाद एक और अभी नीचे से गाड़ी के नीचे घुसे तो देखा कि भाई इंजन गार्डरेज जो होती है ना वही टूटी पड़ी। अल्लाह ना करे कभी चलते चलाते कुछ झटका लगती है तो इंजन पूरा एक साइड से नीचे आएगा। वो कभी और नोटिस ही नहीं किया उस बारे में। हमारे भाई ने भी नोट किया, उसको भी इंशाल्लाह भी कोशिश करते हैं कि ये मसला भी रिजॉल्व हो। फिर देखते हैं कि नहीं मिलती है कि उसी को रिपेयर करते हैं। लेट्स सी गाइस व्हाट हैपन। अभी तो हमारे जो डेंटर भाई हैं वो पीस को बना रहे हैं, गुलाइयाँ में डाल रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं। देखते हैं आगे क्या क्या होता है। मज़ीद काम जारी है। अभी गाड़ी की हालत बहुत नाजुक है, लेकिन इंशाल्लाह रखना इसी को और बनाएंगे भी इसी को। और एक अच्छा प्रोजेक्ट होगा, आपको देखने को मिलेगा। अरे जी पीस बन गया है, अब इसकी इंस्टॉलेशन हो रही है। बाकी देखते हैं मज़ीद और क्या हो सकता है इसमें बेहतरीन।